हेलो, वेलकम टू अनदर मिनी व्लॉग। सो आज फिर से मेरी यूनिवर्सिटी की स्ट्रगल्स हो गई थी स्टार्ट। सुबह सुबह मैं जल्दी से स्कैनिंग से होकर अपनी यूनिवर्सिटी में एंटर हुई और उसके बाद फिर हमारा सीएस का लेक्चर था पहला, जिसको मैं लेने के लिए अपने रूम की तरफ गई। उसके बाद थी हमारी फिजियोथेरेपी लैब, जिसमें आज हम लोगों ने एट्रियल एग्जामिनेशन पल्सेस रेट चेक करने थे। तो आज हमारा स्टेथ के साथ पहला दिन था और यहाँ पर मैं अपनी फ्रेंड के ऊपर ब्रेकियल आर्टरी को लोकेट कर रही हूँ। सो आज हम लोगों ने फेमरल आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी और डॉर्सैलिस पेडिस आर्टरी के बारे में सीखा और उसको पाल्पेट करना भी सीखा। और यहाँ पर मैम हम लोगों को कुछ मूवमेंट्स के बारे में सिखा रही हैं। और आज हम लोगों ने पढ़ा था सस्पेंशन थेरेपी के बारे में। उसके बाद था हमारा लेक्चर फ्री। यार आज बहुत ज़्यादा गर्मी थी और फिर लेक्चर फ्री में हम लोगों ने नमाज़ पढ़ी और फिर लास्ट लेक्चर कायनी का था एंड दैट्स ऑल।